शास्त्रों में लिखा है कि मृत्यु के समय जो स्मरण रहता है वही पुनः जन्म का कारण बनता है। एक बार चक्रवर्ती राजा भरत ने सोचा कि उन्होंने सांसारिक सुख बहुत भोग लिया, अब इसका विवेक पूर्वक त्याग करना चाहिए, और ऐसा सोचकर उन्होंने राज्य त्याग कर वन की ओर प्रस्थान किया। परंतु जो प्रभु के पीछे लगता है, माया भी उसी के पीछे पड़ती है, और माया की गति बड़ी विचित्र है। एक दिन भरत जी जब गंडकी नदी में भगवान सूर्य नारायण की आराधना कर रहे थे, तब उसी नदी में एक गर्भवती हिरनी भी जलपान करने के लिए आई। इतने में ही कहीं सिंह ने गर्जना की, जिससे वह हिरनी भयभीत हो गई। तब उसने सोचा कि मैं इस नदी की छलांग लगा लूं और नदी के उस पार चले जाऊं, और ऐसा सोच उसने जोर से छलांग लगाई। प्रसव काल समीप था, अतः हिरनी बाल का जन्म हो गया और वह नदी के जल पर गिर पड़ा और दूसरे किनारे पर हिरनी की मृत्यु हो गई। भरत जी ने जब उस बाल हिरण को देखा तो उनको उस बाल हिरण में श्री हरि के दर्शन हुए। वे सोचने लगे कि इसकी माता तो अब मृत्यु को प्राप्त हो गई है, अब इसका लालन पालन कौन करेगा। तो दयावश होकर वो उस बच्चे को अपने साथ आश्रम में ले आए। भरत जी उस मृग का लालन पालन करने लगे और धीरे धीरे वह मृग बड़ा होने लगा। वह उसे कभी अपनी गोद में बैठाते तो कभी उसके साथ खेल खेलते। भरत जी ने मृग बाल को घर में रखा, वह तो ठीक था, किंतु मन में भी रखा, वह बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। भरत जी उस माल मृग को लालन पालन में इतने व्यस्त रहने लगे कि संध्या पूजा आदि नित्य कर्म भी अब छूटने लगे थे। दिन प्रतिदिन आसक्ति बढ़ने लगी और प्रभु से विमुख होने लगे। एक दिन वह बच्चा खेलता कूदता घने वन में चला गया, तो देर रात होने पर भी वह घर वापस नहीं लौटा। मुनि को चिंता होने लगी कि मेरे बच्चे को क्या हुआ होगा, घर क्यों नहीं लौटकर आया अब तक वह। इधर मुनि तो चिंतित थे, पर काल तो सर्वदा सावधान रहता है, दया उसे किसी पर भी दया नहीं आती। भरत जी को पकड़ने के लिए काल आ गया। भरत जी को मृगबाल का स्मरण हो गया। उन्होंने श्री हरि नहीं अपितु मृगबाल का चिंतन करते हुए देह का त्याग किया, और मृत्यु के समय मृगबाल का ही चिंतन करते रहने के कारण उन्हें अगले जन्म में मृग का ही शरीर मिला। यदि आपको हमारा यह प्रसंग पसंद आया हो या आपके कोई विचार हो तो हमारे साथ कमेंट में शेयर करें, और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए धर्म चरित्र को सब्सक्राइब करें। राधे राधे। जय श्री श्याम।